एम्बुलेंस सेटा एम्बुलेंस नुह एम्बुलेंस एम्बुलेंस जदि आपण भी बिली परी ठीक प्रोनाउंस करिवा पई चाहुचंती तेबे डाउनलोड करंतु कोको टीवी किड्स ऐप और एवरीडे कुछ नया सीखो। कुकू टीवी। आपण कण करूछंती जेजे? मु गोटे बर्ड हाउस लगाउथिली। बर्ड हाउस कण सतरे बर्ड्स आसीबे? निश्चय मते प्रथमे आको लगाइबाकू दियो तापर आमे देखिबा। हाँ एबे हेई गला। एबे मु किछि दाना पक्षी मानको खाइबाकू आउ पीबाकू पानी रखुची। एबे आमे पक्षी मानको आसीबाकू अपेक्षा करिबा। आहा आसी गले आम प्रथम अतिथि। ये हेला गुटे क्रो। ये हेला गुटे चतुर पक्षी। ये साधारणतः सबुआडे देखा जांती। एहा हेला गुटे पिजन। एमाने हेले सहरर सबुआडे देखा जाउथुबा साधारण पक्षी। एमाने प्रायतः सबु जगह से मानको बसा बांधी थांती जेमिति कि आम मानको घर बाहरे। ये देखो ये हेला गुटे स्पैरो। बहुत धरणर स्पैरो अछंती। एमाने हेले छोटिया पक्षी। एमाने चारिआडे देखा जांती। वाह देखो आसीगला गोटे कुकू। एमाने गाढ़ कला रंगर होइथांती। एमानको आखि लाल रंगर। कुकू गोटिए बढ़िया गायक पक्षी। आमे एबे यार गीत सुनिबा। अरे देखो गोटे पैराकिट आसिला। एई पैराकिट हेला भारतीय पैरट। यार रंग बहुत सुंदर एवं लाल रंगर थंट अछि। कौन तमे जानिछो ये लंका खाइबाकू भल पाए? देखो देखो गोटिए हमिंग बर्ड। देखो केते जोर रे से डेणा हलाउछि। ये यार डेणा हलाइबा बंद करि न थाए। कौन तमे जानिछो जे बी हमिंग बर्ड हेला पृथ्वीर सबुठारु छोट बर्ड? आउ ताहा हेला गोटे आउल। कौन से रात्रि शिकार पई प्रस्तुत? पेचा हेला गोटिए रात्रिचर पक्षी। एमाने बहुत चतुर पक्षी भाबरे विवेचना करा जांती। आम घर को आज बहुत गुड़ी अतिथि आसीथिले जेजे बापा। हाँ आम बर्ड हाउस एक बड़ सफलता। ये बहुत गुड़िया पक्षी देखिबा को बहुत मजा लागे।